दर्शक देख सकते हैं आप लोग, आज यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं सब ग्रेड। और सब ग्रेड बनाने के लिए सबसे पहले किया गया था डंपिंग मैंने तोड़ दिया। डंपिंग तोड़ने के बाद थोड़ा बहुत प्रोफाइल करना पड़ेगा, उसका बाद ही इसमें लेवल वेल लगाया जाएगा, क्योंकि हिल एरिया में ऐसे ही काम होता है। पहले लेवल नहीं लगाया जाता है, पहले जो मट्टी मतलब लेवल सबको बराबर किया जाएगा। उसके बाद बराबर करने के बाद हम लोग करेंगे इसमें ग्रेडिंग। ग्रेडिंग करने के बाद जहाँ पे हाइट है, अप एंड डाउन ज़्यादा है तो कटिंग किया जाएगा। उसके बाद हम लोग करेंगे इसमें लेवल लगाएंगे। लेवल लगाने के बाद लेवल लगाने के बाद ही हम लोगों का बेड में जितना फीलिंग आएगा उस हिसाब से फीलिंग किया जाएगा। अभी भी फीलिंग चल रहा है इसमें, लेकिन अभी तक लेवल नहीं लगाया गया है, क्योंकि इस साइड एक साइड हो गया और LHC साइड हो गया और RHC साइड बाकी है, इसलिए हम लोग कर रहे हैं अभी।